मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि कैसे आप अपनी आवाज़ को एक अट्रैक्टिव साउंड दे सकते हैं। कोई भी सिंपल आवाज़ में गाकर उस साउंड को कैसे आप अच्छी क्वालिटी दे सकते हैं। जैसे जब भी हम कोई ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें बहुत सारी बैकग्राउंड आवाज़, कुछ बजने की आवाज़ या आपकी आवाज़ का अच्छा से क्लियर साउंड नहीं आना, ये सारी चीज़ें उसमें रिकॉर्ड हो जाती है। जैसे उदाहरण के लिए मैं अपने फ़ोन का वॉइस रिकॉर्डर स्टार्ट करके आपको बताता हूँ। यहाँ से रिकॉर्ड करता हूँ। हर घड़ी यहाँ गाता रिकॉर्ड करते हैं। अनोदर से रिकॉर्ड, यहाँ से एप्लीकेशन रिकॉर्ड नहीं कर सकता है फ़ोन का, क्योंकि ऑलरेडी मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा है। इसलिए चलिए हम डायरेक्ट उस एप्लीकेशन की बात करते हैं जिस एप्लीकेशन के माध्यम से आप अपने आवाज़ में निखार ला सकते हैं। चलिए प्ले स्टोर में जाइए सबसे पहले, और यहाँ एक एप्लीकेशन टाइप करना है आपको। इको, इको में जो ऐसा सिंबल बना हुआ है प्रोजेक्ट नैनो द्वारा अपलोड किया गया है, इसको हम इंस्टॉल करेंगे। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका इंस्टॉल रहता इंस्टॉल नहीं रहता तो इंस्टॉल का ऑप्शन आता ओपन की जगह पर, तो आप उसको इंस्टॉल कर लें फिर ओपन करें। और फिर यहाँ पर सेटिंग में जाए, आप अपना सेटिंग कर लें। ठीक है, वैल्यू और बढ़ा भी घटा सकते हैं, आप क्वालिटी चेक कर सकते हैं। यहाँ 2 सेकंड कर दीजिए, ये 3 भी रख सकते हैं आपके आवाज़ के हिसाब से। तो चलिए रिकॉर्ड करते हैं। यहाँ स्टॉप करने का गाना को रिप्ले कर सकते हैं, यहाँ पर टाइप करते रिकॉर्ड होने लगेगा। तो रिकॉर्डिंग का सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर टैप टू रिकॉर्ड रखिएगा, क्योंकि होल्ड टू रिकॉर्ड रखिएगा तो आपको इस बटन को दबा कर रखिएगा तो होल्ड रिकॉर्ड होगा, नहीं तो फिर रुक जाएगा। इसलिए टैप टू रिकॉर्ड रहने से जैसे ही मैं टैप कर दूँगा रिकॉर्डिंग मेरा स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं चलिए शुरू करता हूँ एक डेमो देकर आवाज़ में कैसे परिवर्तन आ रहा है। हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कहीं कहीं है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो। यहाँ से स्टॉप कर दिए, इस यहाँ से रिप्ले करके इसको सुन सकते हैं। अब आते हैं यहाँ जो स्टार का बटन है इससे सेव होगा, रिकॉर्डिंग सेव हो गया। अब आ जाइए रिकॉर्डिंग में, ये अभी जो रिकॉर्ड हुआ है वो है, इसको आप रीनेम कर दीजिए यहाँ से। बदल रही इको साउंड, इसको सेव कर दीजिए। अब यहाँ से पूछ रहा है सेव विथ इको इफेक्ट, तो आपको इफेक्ट के साथ सेव करना है तो इसको कर सकते हैं। इफेक्ट के साथ ही, अगर इफेक्ट अप्लाई कर रहे हैं तो इफेक्ट के साथ ही सेव करना होगा, नहीं तो आपका जैसे ओरिजिनल साउंड है वैसे सेव हो जाएगा। सेव ओरिजिनल रिकॉर्डिंग नहीं करके सेव विथ इको इफेक्ट पर ही ओके कर दें। तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग ओपन हो गया, और आप इसको यहाँ से अब चल जाए कहाँ, फाइल में जाकर डाउनलोड में जाएं। डाउनलोड में जाकर इको में क्लिक करें, और यहाँ जो हर घड़ी बदल रही इको साउंड, इसको क्लिक करके और इसको ऑडियो को प्ले कर सकते हैं।
ये रिकॉर्डिंग हो रहा है इसलिए प्ले नहीं हो पा रहा है, बिकॉज मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा है। आप इस साउंड को आप खुद से करके देख सकते हैं। जैसे मैं रिकॉर्डिंग ऑफ कर दूंगा ये अच्छे से साउंड सुनाई देने लगेंगे। यहाँ से नहीं सुनाई देगा। मैं कोशिश करता हूँ कि फिर यहाँ से सुनाई दे कहीं वो साउंड जिससे मैंने अभी रिकॉर्ड किया है, और नहीं तो ये 100% है कि आपका यहाँ से आवाज़ सुनाई देने लगेगा जो रिकॉर्ड किए हैं आप, जो मैंने रिकॉर्ड किया है, सॉरी। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कि मैं ऐसे क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाएगा, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो नया लेकर आते रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।